निवाड़ी में खाना बनाते समय हुआ हादसा। गैस सिलेंडर में लगी अचानक आग। मकान के अंदर रखा सामान जलकर हुआ खाक। लाखों रुपए का सामान जलकर हुआ खाक। एक महिला भी आग से झुलसी। महिला को इलाज के लिए पृथ्वीपुर स्वास्थ्य केंद्र में कराया गया भर्ती। फायर ब्रिगेड ने आग पर पाया काबू। पृथ्वीपुर के वार्ड नंबर 1 की है यह घटना। IN7 न्यूज के लिए पृथ्वीपुर से दिनेश रजक की रिपोर्ट।